أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم موت کی زندگی ختم نہیں ہوتی ہے, موت سے ہمیشہ کی زندگی شروع ہوتی ہے, اور اسی زندگی کے بارے میں ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. حاضرین گرامی, موت کے بعد کیا ہوگا اور برزخ کے حالات کے تعلق سے بات چل رہی ہے, گزشتہ کل ہم نے یہ معلوم کی کہ برزخ کا عالم شروع ہوتا ہے موت سے, اور موت کے بعد انسان کا جسم تو مٹی پہ مل جاتا ہے مگر اس کی روح کے ساتھ ہی آگے کے مراحل پیش آتے ہیں. تو ایسے میں بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے جسم سے بڑھ کے اپنی روح کی غذا کی فکر کریں, روح کو تقویت پہنچائیں اور روح کو اللہ تک پہنچائیں. تو کل ہم نے یہ معلوم کیے کہ ہم اپنی روح جو اللہ کے پاس سے آئی ہوئی ہے اس کو اللہ تک کیسے پہنچا سکتے ہیں. حاضرین, برزخ کے جو حالات ہیں بنیادی طور پر یہ بات دماغ میں رکھیں کہ ان سب کا تعلق غیبیات سے ہیں, غیبیات سے ہیں. وہ دنیا الگ ہے, یہ دنیا الگ ہے. اس دنیا کے حالات کو آپ برزخی حالات پہ غور و فکر قیاس نہیں کر سکتے ہو, گیس نہیں کر سکتے ہو. آگے ہم معلوم کریں گے کہ قبر بھینچتی ہے, دبوچتی ہے, پھر اس کے بعد جو اچھا انسان تا حد نگاہ اس کو جگہ دی جاتی ہے, جبکہ آزو بازو قبر ہیں. ہم تو قبر کو اوپر دیکھ رہے ہیں کہ فرشتے اگر مارتے ہیں تو وہ 70 گز نیچے جاتا ہے, اوپر سے تو کچھ نہیں ہو رہا ہے. ایسی چیخ اور آواز آتی ہے, نبی نے فرمایا اگر تم سن لو گے تو دنیا کی لذتوں سے فائدہ اٹھانا چھوڑ دو گے, مسکرانا بھول جاؤ گے اور اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے. لیکن ہم تو کچھ نہیں سنتے ہیں. تو بنیادی طور پر یہ بات دماغ میں رکھیں کہ وہ دنیا الگ ہے, اس دنیا کا تعلق غیبیات سے ہے, اور متقی وہ ہوتا ہے جو غیبیات پر ایمان رکھتا ہے. الذین یؤمنون بالغیب, اس کی وجہ سے عقیدے کے بہت سارے مسائل حل ہوتے ہیں کہ غیب پر ایمان. حاضرین, اس بنیادی ضابطہ اور نقطے کے بعد چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں اور آج معلوم کرتے ہیں کہ موت کے بعد انسان کو قبر میں جانا ہوتا ہے تو قبر کی حقیقت کیا ہے, قبر کے 3 سوالات, پھر قبر کے احوال, پھر اس کے بعد قبر کے عذاب کے اسباب, اور قبر کے عذاب سے نجات کے اسباب کیا کیا ہیں. حاضرین گرامی, عذاب قبر اور نعیم قبر دونوں برحق ہیں.
चाहे वो अजाब कबर हो या नईम कबर हो, बरहक हैं। कुछ अकल परस्त लोगों ने अजाब कबर का इनकार किया, ताकि अजाब कबर कुछ नहीं है। इसीलिए अहले इल्म ने अकीदे की किताब में इसको जिक्र किया है कि अजाब कबर बरहक हैं। आइए सबसे पहले कबर और अजाब कबर के ताल्लुक से साबित करते हैं कि अजाब कबर और नईम कबर दोनों बरहक हैं। सबसे पहले कबर में नेमतें मिलेगी, उसकी दलील सूरह इब्राहिम आयत नंबर 27 में अल्लाह ताला ने फरमाया, युसब्बितुल्लाहु अल्लदीना आमनु बिलकौल साबित फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा। अल्लाह तबरक ताला कौल साबित के जरिए से मोमिनों को दुनिया में और आखिरत में साबित कदम रखेगा, साबित कदम रखेगा। वयुदिल्लुल्लाहु ज़ालिमीन, और अल्लाह ताला जालिमों को यानी मुशरिकों को गुमराह कर देगा, और अल्लाह ताला जो चाहता वही करता है। इस आयत की तफसीर में मुफस्सिरीन लिखते हैं, सहाबा इकराम के हवाले से लिखते हैं कि यहां पर इससे मुराद है अजाब कबर है, यहां मुराद है नईम कबर, इससे मुराद है नईम कबर कि कबर में एक मोमिन को, कबर में एक मोमिन को अल्लाह तबरक ताला उसके सवालात में साबित कदम रखेगा, कौल साबित के जरिए यानी कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह के जरिए से। तौहीद परस्त इंसान को अल्लाह तबरक ताला कबर में नेमतों से मालामाल फरमाएगा और साबित कदम रखेगा। यह कबर की नेमत की दलील है। अजाब कबर के लिए सूरह गाफिर आयत नंबर 46 में अल्लाह ताला ने फरमाया, अन्नारु युरदूना अलैहा गुदुवन व अशिया व यौम तकूमु अस्सा अदखिलु आल फिरऔन अशद्द अल अज़ाब। नार यानी सुबह शाम ये जो फिरौन और फिरौनी है, फिरौन और फिरौन जैसे औसाफ रखने वाले कुफार मुश्रिकीन और जो जालिमीन हैं, ऐसे लोगों पर सुबह शाम इन लोगों को आग पे पेश किया जाता है, सुबह शाम इन लोगों को आग पर पेश किया जाता है। अन्नारु युरदूना अलैहा, नार पे इनको पेश किया जाता है। और हदीस में है जन्नती आदमी, उसको जन्नत की खिड़कियां खोल दी जाती है उसके लिए, और उसको दिखाया जाता है ये तेरा ठिकाना है, जन्नत की नियमतों से वो फायदा उठाता है, मालामाल होता है। और फाजिर और फासिक गुनेगार इंसान है तो उसको दिखाया जाता है ये जहन्नम है, तुझे यहां जाना है, और उसको वो दिखाकर अजाब दिया जाता है, और आग पे उसको पेश किया जाता, आग का ठिकाना उसको दिखाया भी जाता है, यानी मेंटली फिजिकली दोनों एतबार से उसको अजाब दिया जाता है। अल्लाह हिफाजत फरमाए। मुफस्सिरीन लिखते हैं इससे मुराद अजाब कबर है, यानी सुबह शाम रोजाना जो पेश किया जाता है ये कहां, कबर में, कबर में। क्योंकि आगे अल्लाह ने फरमाया वह यौम तकूमु अस्सा, जब कयामत कायम होगी, अदखिलु आल फिरौन अशद्दल अज़ाब, आल फिरौन, फिरौन जैसे औसाफ रखने वालों को इससे सख्त तरीन अजाब में दाखिल करो, ये जहन्नम का अजाब है। तो सुबह शाम जो पेश किया जा रहा है ये अजाब कबर है, अजाब कबर है। हाजरीन, तो अजाब कबर और नईम कबर दोनों का सबूत हमें मिल गया। मजीद सही बुखारी को रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खच्चर पे या अपने गधे पे सवार होकर जा रहे थे, अचानक आपकी ये गधी या खच्चर जो है भिदकने लगी, आवाज करने लगी, बिफरने लगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यहां कबर है क्या? तो कहा कि हां, ये जो बाग है ना इसमें कबर है। कब इनको दफन किया गया? कहा कि तो जमाने जाहिलियत में शिर्क की हालत में इनकी वफात हुई थी। अच्छा, कहा कि इन्नहुमा लयुअज़्ज़बान, इन दोनों को अजाब दिया जा रहा है। वमा युअज़्ज़बान फी कबीर, और बहुत बड़ी चीज की वजह से अजाब नहीं, गुनाह तो बड़ा है मगर काम अगर एहतियात करना चाहे तो बहुत आसान है। कबीर का मतलब कबीरा गुनाह नहीं, ऐसी बात नहीं है, कबीरा गुनाह है मगर एहतियात करना चाहे तो बहुत आसान था। अजाब कबर में भी बात आएगी, असबाब अजाब कबर में, यानी उनमें से एक पेशाब के छींटों से बचता नहीं था, और दूसरा गैबत चुगलखोर, यहां की बात वहां, वहां की बात यहां, करता फिरता था, इसको अजाब दिया जा रहा है इन दोनों को। फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा डाली मंगाओ, टहनी मंगाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने,
दो हिस्सों में तकसीम किए और दोनों कब्र में आपने गाड़ दिया और कहा कि जब तक ये ना सूखे अल्लाह इनकी अजाब में तकफीफ फरमाएगा। अब नबी का ये काम सिर्फ एक ही बार हुआ है, कब्र के साथ नबी ने जो डाली मंगाकर टहनी मंगा के आपने गाड़ दिया नसब किया, आपने ये काम अल्लाह ने जब आपको बताया अजाब कब्र के बारे में तो आपने किया, ये आपकी जात के साथ खास है। क्योंकि हम और आप अगर डाली रखेंगे हमारी जात में कोई बरकत नहीं है, कोई फायदा होने वाला नहीं है। और लोग कहते कब्र के बाद डाली रखो भाई, कहा जाता है मत रखो, तो नबी ने रखा है, बड़े जोर से बोलते हैं नबी ने रखा है। नबी को अल्लाह ने बताया अजाब हो रहा है, क्या आपको बताया किसको अजाब होगा? हाँ, और आप क्यों सोच रहे हो कि इसको अजाब होगा, वो तो अजाब में तकफीफ के लिए है। याद रखिए मेरे भाइयों, हदीस को समझे उसके बाद बात करें। बहरहाल इससे भी पता चलता है कि कब्र में अजाब हो रहा, इनको पहले दफन किया गया और ये जो कब्र है इसी पर इनको अजाब दिया जा रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि भाई कब्र कहां? कुछ लोग कहते हैं जो इनकार करते अजाब कब्र का, वो कहते हैं किसी को शेर ने खा लिया, कोई पानी में डूब के मर गया, किसी को जला दिया गया, अब उसकी कब्र कहां है? उसकी कब्र कहां है? उसको तो दफन नहीं किए हैं। याद रखो, जो जहां जैसे मरा है और उसकी लाश जैसे जहां पर पहुंची वही उसकी कब्र है। हदीस सुन ले, से बुखारी की रिवायत है, बन इसराइल में एक आदमी या पिछले कौम में एक आदमी गुनेगार था, मौत के वक्त में उसको एहसास हुआ कि मैं तो बहुत गुनाह कर लिया हूं, अब अल्लाह के अजाब से बचना है, अब क्या कर सकते, कुछ नहीं, आखिरी वक्त है, बच नहीं सकते। उसने ये सोचा अपने तय कि अगर मेरी लाश को जला के राख करके टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए तो अल्लाह ताला खोज नहीं पाएगा, मुझे जिंदा नहीं कर पाएगा और मैं अजाब अल्लाह के अजाब से बच जाऊंगा। उसने अपनी औलाद को वसीयत की, मरते मरते जब मैं मर जाऊं मेरी जिस्म को, मेरी लाश को अच्छी तरह से जलाना, जलाने के बाद जब मेरे जो राख है राख को जमा करना, उसके बाद जब तेज तूंद हवाएं चलें तो समंदर के किनारे ले जाके उड़ा देना। यानी एक तो जलाएं पूरी तरह से, यानी भस्म बन गई है उसकी लाश, अब उसके बाद फिर वहां भी छोड़ना नहीं, फिर ऐसे ही बहा देंगे तो ही तेज तुंद हवाएं चले, हवा में पता नहीं कहां कहां जाएं और वो भी पानी में मिल जाए, वो भी समंदर के पानी में घुल जाए, तो अब तो अल्लाह ताला मुझे जमा नहीं कर सकता। उसकी औलाद ने ऐसे ही किया, अल्लाह ताला ने उसको जमा किया, उसको उठाया, दोबारा जिंदा किया। जिंदा करने के बाद पूछा, बंदा तुमने ये काम क्यों किया, जबकि अल्लाह जानता है, अल्लाह जानता है। कहा कि अल्लाह तेरे अजाब से डर के, तेरे अजाब से डर के मैंने ये काम किया है। अल्लाह ने कहा चल मैंने तुझे माफ कर दिया है। लेकिन याद रखो ये भी नहीं कि चलो जिंदगी भर जो चाहे कर लो, आखिर वक्त में, आखिर वक्त में आपको एहसास होगा कि नहीं होगा क्या पता है, अल्लाह के पास से कोई लिखा पढ़ी करके नहीं लाए हैं। बताना ये मकसूद है कि उसको जला दिया गया, बहा दिया गया, फिर भी अल्लाह ताला ने उसको जिंदा किया नहीं किया है। अल्लाह अजाब देने पर कादिर है, जब अल्लाह ताला उसको जिंदा करने पर कादिर है कैसे अजाब दे। अजाब कब्र को समझने के लिए अहले इल्म ने ख्वाब के जरिए से मिसाल दी है, ख्वाब के जरिए से मिसाल दी है। मिसाल के तौर पर कब्र है, अजाब हो रहा, हमको पता नहीं है, करीब में है एकदम, ऐसे ही आपके बाजू में एक आदमी सोया हुआ है, वो नींद में चीख रहा है, चिल्ला रहा है, आवाज कर रहा, भाग रहा, दौड़ रहा, हांप रहा, कुछ को मार रहा है, बाजू सोया, उसको पता चलता है नहीं पता चलता है, लेकिन हो रहा नहीं हो रहा है, उसकी रूह के साथ ही ये हो रहा है और उसका असर उसके जिस्म पे हो रहा है, बॉडी पे हो रहा है। लोग कहते रूह तो वहां है, बॉडी तो यहां, कैसे अजाब होगा? देखो उसको मारा गया, भगाया गया, भागते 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 जब बेदार होता है, हांफता नहीं हांफता है, उसकी बॉडी को भगाया गया कि रूह को भगाया गया? रूह को भगाया गया, बॉडी तो आराम कर रही है, सो रही है, लेकिन रूह को अजाब देने से, तकलीफ पहुंचाने से बॉडी को तकलीफ हो रही नहीं हो रही है? दोनों का ताल्लुक है, याद रखिए दोनों का कनेक्शन है, दोनों का ताल्लुक और कनेक्शन है। और अल्लाह अकबर, याद रखिए हदीस सुन लें,
प्यारे नबी सही बुखारी की हदीस है और तिर्मिज़ी वगैरह में भी ये रिवायत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान जब मिट्टी पे जाता है उसका सारा जिस्म गल सड़ के राख होके यानी बोसीदा होके सब मिट्टी उसको खा लेती है, मगर एक हड्डी को मिट्टी हजारों हजार साल तक नहीं खा सकती है। आग दुनिया के शदीद से शदीद आग हो, कोई केमिकल हो, पानी हो, ना उसको गला सकता है, ना सड़ा सकता है, ना खा सकता है, ना पिघला सकता है। एक हड्डी ऐसी है, अल्लाह अकबर। और आज से 1500 साल पहले नबी ने बता दिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आज साइंस उसको प्रूव कर रही है। हां याद रखो, उसको कहा जाता है कि कुल्ल बनी आदम वफी हदीस मुगैरा कुल्ल इब्ने आदम याकुलुहु तुराब, इब्ने आदम को मिट्टी खा लेती है, इल्ला अजबत दम सिवाय इल्ला अजबत दम इस इल्ला अजबत दनब सिवाय एक हड्डी जिसको टेल बोन कहा जाता है। जनब के माने यानी दुम, टेल बोन जो पीछे यहां होती है, ये हड्डी को मिट्टी ना खा सकती, आग ना जला सकती, पानी ना सड़ा सकता, ना केमिकल उसको गला सकती, कुछ नहीं हो सकता। याद रखो, लाख कोशिश कर लो। और सबसे पहले अल्लाह ने उसी हड्डी को बनाया, फिर उसी हड्डी से इंसान को दोबारा उठाएगा। अल्लाह अकबर। कहीं भी रहो, कहीं भी जाओ, अल्लाह उसी से उठाएगा। नबी ने फरमाया मिनहु खुलिक व फीही युरक्कब, उसी से पैदा किया गया, पहले ये हड्डी बनती है, फिर उसके बाद जिस्म का ढांचा बनता है, और उसी से अल्लाह ताला उसको उठाएगा। आज देखो अल्लाह हिफाजत फरमाए, यार क्रैश हो जाता है, प्लेन जो है जल भुन के राख है। अब उसके बाद किसकी कौन सी लाश है उसकी शनाख्त की जाती, कैसे? उसी हड्डी के जरिए से। ये हड्डी जलती नहीं है, उस हड्डी के जरिए से शनाख्त की जाती है कि हां ये कौन है, ये कौन है, वो कौन है, वो कौन है। अल्लाह अकबर। याद रखो, आज से 1500 साल पहले नबी ने बता दिया, इस्लाम मजहब बरहक है, नबी की तालीमात हक पर मबनी है, आपके अहादीस हक पर हैं। अल्लाह अकबर। ये सब मुंह बोलता सबूत है, ऐसे बहुत सारे और भी सबूत हैं, इससे अल्लाह तबरक ताला दोबारा जिंदा करेगा। हाजरीन गिरामी, तो इस बात अजाब कबर और नईम कबर दोनों बरहक है। आज हमने ये मालूम किया है कि अजाब कबर और नईम कबर की इस बात के ताल्लुक से इसका इनकार कोई नहीं कर सकता है। मैंने सोचा कि और बातें बताएंगे लेकिन वक्त नाकाफी है, इंशाल्लाह आगे हम मालूम करेंगे कि कबर की हकीकत और अहवाल क्या है। अल्लाह अकबर। जिसमें कलीजा मुंह को आ जाता है, और नबी ने जब बताया तो सहाबा इकराम पर क्या क्या कैफियतें तारी हुई है, वो इंशाल्लाह आगे हम मालूम करेंगे। फिर उसके बाद अजाब कबर से कैसे बच सकते हैं, उसके असबाब क्या है, और खास तौर से कबर के तीन सवालात बहुत अहम है। जब मैयत को कबर पर रखा जाता है, फिर उसके बाद उसको कैसे जिंदा किया जाता है, उसकी रूह को कैसे लौटा दिया जाता है, फिर उसके बाद फिर सवालात कैसे होते हैं, यहां तक कि वो आखिर में जाने वाले लोगों के पैर की आहट को सुनता है कि लोग मुझे दफन करके जा रहे हैं, लेकिन ये सारी बातें कैसी हैं और किस तरह की ताल्लुकात हैं, क्या मय्यित की जियारत के लिए जब हम जाते हैं क्या उनको एहसास होता है, उनको पता चलता है, और इसी जिम्ने हम बिदात खुराफात, क्या मुर्दे जो निकोकार हैं और बुजुर्ग हैं क्या उनको पुकारना है या उनके मदद मांगना है, उनको फरियाद करना है, नहीं है। ये सब बात इंशाल्लाह मालूम करेंगे। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक ताला हमें और आपको कब्र के अजाब से महफूज रखें। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व सल्लल्लाहु अला नबिना मुहम्मद।